الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد शरीयत और सुन्नत की पाबंदी करने में नजात ही नजात है कुछ ऐसी काम की बातें जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो उनकी तरफ आपकी तवज्जो दिला रहा हूँ कुछ ऐसी गलतियाँ हैं जिनके ऊपर हम डटे हुए हैं और तो उनकी तरफ भी आपकी कुछ तोज् दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की भी तोफ़ी अता फ़रमाए और नेकमाल पर इस्तिकामत अता फ़रमाए कुछ ऐसी गलतियाँ जिनकी तरफ़ तोजो नहीं उनकी तरफ तो अगर तवज्जो है तो फिर भी ये ग़लती है उनमें से नंबर एक इस ख़्याल में हमेशा मगन रहना कि जवानी और तंदुरुस्ती हमेशा रहेगी ये बहुत बड़ी ग़लत फहमी है ना तो जवानी हमेशा रहने वाली होती है और ना ही तंदुरुस्ती हमेशा रहने वाली होती है तो बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमतन जाना चाहिए और बीमारी से पहले तंदुरुस्ती को गनीमत जानना चाहिए नंबर दो मुसीबतों में बेसब्र बनकर चीखो पुकार करना ये बड़ी गलती है बहुत बड़ी गलती करते हैं हम मुसीबत आई अब सर पहाड़ सर पे उठा लिया नहीं इतनी सारी नियामतें भी तो मिली थी अल्लाह ताला ने इतने सारे इनामात भी तो दिए हैं तो उनके शुक्राने में क्या किया तो अगर कोई मुसीबत आ गई तो बेसब्र बनकर कर चीखों पुकार नहीं करनी चाहिए नंबर तीन अपनी अकल को सबसे बढ़कर नहीं समझना चाहिए कि बस जो मैं समझा रहा हूँ ना जो मैं समझ रहा हूँ यही बेहतर नहीं अपनी अकल को सबसे बढ़कर समझना यह गलती है मिस्टेक है इसके ऊपर डटना नहीं चाहिए हो बहुत बहुत जो है अकल वाले बंदे अकल वाले लोग मौजूद हैं हाँ अपनी राय को सबसे बढ़कर समझना ये मुनासिब नहीं है नंबर चार दुश्मन को हकीर ना समझिए दुश्मन को हक़ीर समझना ये भी ग़लती है जो दुश्मन है वो है ही दुश्मन तो दुनियावी है यौखी है जो दुश्मन है तो वो नुकसान पहुँचाएगा ही पहुँचाएगा तो उसको हकीर नहीं समझना चाहिए नंबर पाँच अब बीमारी बीमारी को मामूली समझकर शुरू में इलाज ना करना ये भी ग़लत फहमी है ये भी बहुत बड़ी गलती है तो खैर नहीं नहीं छोटी जी बीमारी छोटी जी दर्द दर, खैर सही हो जाएगी इस तरह नहीं जब शुरू हुई है बीमारी उसी वक्त उसका इलाज करवाइए ताकि आगे परेशानी से बच जाएं नंबर छः अच्छा अपनी राय पर अमल करना और दूसरों के मशवरे को ठुकरा देना ये भी बहुत बड़ी गलती है ये मुनासिब नहीं है और इसी तरह बेकारी में खुश रहना और रोज़ी की तलाश ना करना ये गलती है ऐसी गलती है जिसका आपको नुकसान उठाना पड़ेगा बेकार लोगों के साथ अच्छा सलूक नहीं होता तो ये रोज़ी की तलाश कीजिए आ, अगर रोजी की के तलाश करने वाला अल्लाह ताला का महबूब बंदा होता है अल्लाह ताला उसे पसंद फरमाता है और अपना राज किसी दूसरे को बताकर इसे पोषिदा रखने की तकीद करना ये तो बड़ी गलती है ना आपने राज बता दिया अब उसे कहें जी कि भाई इसको किसी को बताना नहीं और तो ये तो गलती कर रहे हैं ना भाई आप तो अपना राज किसी को बताए ना और किसी को बता दिया तब उसे पोशीदा रखने का कह रहे तो ये गलती है आप खुद तो उसको राज रख नहीं सके दूसरा कैसे रखेगा नंबर दस अच्छा आमदनी से ज्यादा खर्च करना ये गलती है आपको पता है मेरी आमदनी इतनी है तो आप मैनेज कीजिए खर्च के खर्च में मियाना रवि आधी जिंदगी है खर्च में मियाना रवि आधी जिंदगी है तो आमदनी देखिए उसके मुताबिक अपना जो है काम काज कीजिए इसी तरह नंबर ग्यारह अच्छा लोगों की तकलीफ़ में शरीक ना होना और इनसे इमदाद की उम्मीद रखना है ना खुद तो आप किसी का किसी की मुसीबत में परेशानी में शरीक नहीं होते और उम्मीद ये रखते हैं कि वो मेरे परेशानी होगी तो वो मेरा साथ देंगे तो ये गलती है इस गलती को दूर कीजिए आ, दूसरों के काम आइए इन शाला आपके भी अल्लाह ताला सबब पैदा फरमा देगा लोग आपके भी काम आएंगे इसी तरह एक दो ही मुलाकात में किसी शख्स की नस्बत कोई अच्छी या बुरी राय काम कर लेना कायम ये मुनासिब नहीं है एक दो मुलाकात की हैं तो अभी नहीं अभी तो उसके लिए अभी आपने गुस्से में कहाँ देखा उसके साथ सफ़र कहाँ किया तो एक दो मुलाकात हुई और आप ये कि पक्के हो गए यार ये बंदा बड़ा ज़बरदस्त इस तरह नहीं मिस्टेक हो जाएगी अच्छी या बुरी राय ना कायम कीजिए बस नॉर्मली तौर पर गुज़र बसर जो हो रहा है वो करते रहिए तो एक ही एक दो मुलाकात में किसी शख्स को के नस्बत कोई अच्छी या बुरी राय कायम नहीं करनी चाहिए अगर कोई बुरी राय कायम कर ली है तो फिर भी ये गलती है इस गलती की तरफ भी तोजो देनी चाहिए इसी तरह अच्छा वालदेन की खिदमत ना करना और औलाद से खिदमत की उम्मीद रखना अपने वालदान की तो खिदमत की ही नहीं तो उम्मीद है कि मेरी औलाद जो है ना मेरी ख़िदमत करेगी तो ये ग़लत फहमी आपकी ये गलत ही है अपने वालदेन का अदब एहतराम कीजिए आपकी औलाद भी आपका अदब एहतराम करेगी इसी तरह अच्छा किसी काम को इस ख्याल से अधूरा छोड़ देना कि फिर किसी वक्त मुकम्मल कर लिया जाएगा ये ये गलत फहमी है ये गलती है अभी तो आप कर नहीं सके बाद में कैसे करेंगे भाई तो किसी काम को इस ख्याल से ना छोड़ दें कि बाद में मुकम्मल कर लिया जाएगा नहीं जो काम पूरा करने वाला उसको पूरा कर लीजिए किस हाँ नमाज का वक्त तो हो गया है अज़ान हो गया तो अलहदा टॉपिक है ना वैसे किसी वजह से फिर कर लेंगे नहीं किसी काम को इस ख्याल से अधूरा छोड़ देना कि फिर किसी वक्त मुकम्मल कर लिया जाएगा ये गलती है इसी तरह हर शख़्स से बदी करना और लोगों से अपने लिए नेकी की तो करना ये भी ग़लत फ़हमी है ये गलती है तो ये कुछ चीज़ें मैंने अर्ज़ की हैं और भी कुछ हैं इन शाला वह भी मौका मिलता है तो आपकी खिदमत में अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ आ दुआ करता हूँ जितना कुछ बयान हुआ है अल्लाह ताली इसको अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए इस परमल करके दूसरों तक भी पहुँचाने की तोफ़ी क़ता फ़रमाए आमीन बिजा नबी अमीन सल्ल व